लेट्स प्रैक्टिस रीडिंग सेंटेंसेस ऑन इल साउंड वर्ड्स। इस वीडियो में हम इल साउंड वर्ड्स से रिलेटेड सेंटेंसेस की रीडिंग करेंगे। जितने भी साइट वर्ड्स हैं उनको मैंने सर्कल करा है, उन सब साइट वर्ड्स को हम एज इट इज़ रीड करेंगे, बाकी सब वर्ड्स को हम साउंड्स की हेल्प से रीड करेंगे। प्लीज रीड विद मी। इल, fill, this, plast, plastic। अब एक चीज़ समझना, जब भी हमें दो वॉवल्स के बीच में दो कॉन्सोनेंट्स दिखेंगे, टू वॉवल्स के बीच में टू कॉन्सोनेंट्स दिखेंगे, तो जो फर्स्ट वॉवल होता है उसकी हम शॉर्ट साउंड रीड करते हैं। ये रूल मैक्सिमम वर्ड्स में, मतलब 90% वर्ड्स में ये रूल हमें बहुत यूज़फुल होता है, बहुत काम आता है। सो इसको आप याद रखना। अब इस वर्ड में एक और चीज़ याद रखनी है, लिखा है और जो हम रीड कर रहे हैं प्लास्टिक, लेकिन हम प्लास्टिक नहीं बोलते, हम प्लास्टिक बोलते हैं। तो थोड़ी सी साउंड को चेंज आप अपने आप कर लिया करो जो हमने वर्ड सुना होता है। फिल दिस प्लास्टिक bag with sand। Fill this plastic bag with sand। sand मतलब रेत और fill मतलब भरना, this मतलब ये जो प्लास्टिक बैग है, इस प्लास्टिक बैग को रेत से भर दो। Next, this film has वॉवल के बाद जब भी s आएगा तो मैक्सिमम वर्ड्स में आप s को z रीड करोगे, मैक्सिमम में, सब में नहीं। has a lot of thrill। This film has a lot of thrill। thrill मतलब सस्पेंस, a lot मतलब बहुत ज़्यादा। फिल्म जो हम मूवीज़ देखते हैं, दिस फिल्म, ये फिल्म या इस फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस है। सस्पेंस मतलब कि अब क्या होगा, उसको सस्पेंस और थ्रिल कहते हैं। इस फिल्म में बहुत सस्पेंस है, बहुत थ्रिल है। नेक्स्ट, डू और नॉट kill the ants होता है कीड़ियाँ, किल मतलब मारना, जान से मार देना। डू नॉट किल द ants, कीड़ियों को जान से मत मारो। नेक्स्ट, I felt chilled in the blanket। I felt chilled in the blanket। blanket means कंबल, chilled मतलब सर्दी या ठंड, felt मतलब महसूस किया, पुरानी बात है। I felt chilled in the blanket, मुझे कंबल में सर्दी लगी, ठंड लगी। नेक्स्ट, that was a bill of hundred magnets। That was a bill of 100 magnets. That was a bill of 100 magnets.
मतलब 1, 100 मतलब लाइक 100, 100, तो 100 मैग्नेट्स का बिल था, वो 100 मैग्नेट्स का बिल था। नेक्स्ट, द ड ए डे डेंट डेंट ई डेंटिस्ट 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 gave me a pill. The dentist gave me a pill. पिल मतलब दवाई, गोली। डेंटिस्ट मतलब दांतों का डॉक्टर। गेव मतलब दिया। द डेंटिस्ट गेव मी, उस डेंटिस्ट ने मुझे एक गोली दी। गेव मतलब दिया, उस डेंटिस्ट ने मुझे एक गोली दी। नेक्स्ट, he can or not cannot stand still or for a snap. He cannot stand still for a snap. He cannot stand still for a snap. Snap मतलब फोटो, stand still मतलब एकदम स्टैचू, एकदम सीधे खड़े हो जाना। cannot मतलब नहीं कर पाया। He cannot, he मतलब हम किसी लड़के की बात कर रहे हैं, किसी one boy की। वो लड़का फोटो के लिए सीधा नहीं खड़ा हो सकता। नेक्स्ट, we went to the hills for a picnic. We went to the hills for a picnic. हिल्स मतलब पहाड़ियाँ, पहाड़। वेंट मतलब गए थे। वी मतलब हम पहाड़ियों पर गए थे पिकनिक के लिए। नेक्स्ट, शी स्पिल्ड, इसमें ई साइलेंट है, ई की साउंड नहीं आती। स्पिल्ड द drink on the fabric. She spilled the drink on the fabric. Fabric मतलब कपड़ा। इस सेंटेंस में ड्रिंक का मतलब है कि कोई भी पीने वाली चीज़, वो वाटर, मिल्क, कॉफ़ी, टी, जूस, कुछ भी हो सकता है। ड्रिंक मतलब पीने वाली चीज़। स्पिल्ड मतलब कोई भी पीने वाली चीज़ का गिरना, उसको स्पिल्ड बोलेंगे, फेल नहीं बोलेंगे, स्पिल्ड बोलेंगे। कोई भी पीने वाली चीज़ के गिरने को स्पिल्ड कहते हैं। शी, हम एक गर्ल की बात कर रहे हैं। उस लड़की ने ड्रिंक फैब्रिक पर, कपड़े पर गिरा दी। उस लड़की ने ड्रिंक फैब्रिक, कपड़े पर गिरा दी। नेक्स्ट, he had a grilled, अगेन इसमें भी ई साइलेंट है। he had a grilled burger and a chilled, इसमें भी ई साइलेंट है। chilled Pepsi. He had a grilled burger and a chilled Pepsi. He had मतलब एक बॉय के बारे में बात हो रही है कि उसने खा लिया, उसने फिनिश कर लिया। क्या? अ ग्रिल्ड बर्गर, एक ग्रिल्ड बर्गर,
एंड अ चिल्ड पेप्सी, चिल्ड मतलब ठंडी, ठंडी पेप्सी, और एक उस लड़के ने एक ग्रिल्ड बर्गर और एक ठंडी पेप्सी खा लिया, फिनिश कर लिया. Now watch this video again and take a screenshot of all these sentences for your reading practice. I'll see you in the next video. Bye bye for now.